जैक किसका बेटा है? रिकी का बेटा है जैक। रिकी, रिकी को बुला रहा जैक। हाँ, रिंकू भी है, रिकी भी है, जैक भी है। हाँ, रिंकू रिंकू बोल रही। जैक मिट्टू किसका बेटा है? रिंकू का। मिट्टू जैक मिट्टू का गुड मॉर्निंग, छोटा सा मॉर्निंग। जैक मिट्टू का जैक मिट्टू का जैक मिट्टू का जैक मिट्टू का गुड मॉर्निंग सबको।